वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। देशां विदेशां विच वसदे हुए देश पंजाब दे वासियो अते दुनिया विच वसदी गुरु नानक नाम लेवा सिख संगत जी, अज मैं तुहानू दसन जा रहा अमृतपाल सिंह जी दे भगौड़ा होण दे कारण उन्हां दे पुलिस हत्थों दूर जाण दे कारण असलियत की है। मैनू बहुत वीरां ने इस वास्ते प्रैशर भी पाया जिहड़े ज्यादा प्यार वाले सी भी तुसीं होर कई गल्लां दस्सदे हुंदे हो ते अमृतपाल सिंह बारे क्यों नहीं दस रहे। संगतां दे विच बहुत ज़्यादा सहम है, संगतां इस गल तों चिंतित ने कि अमृतपाल सिंह पुलिस दे कब्जे विच है जां बाहर है। इस बारे तुसीं क्यों नहीं कुछ अपने विचार दस्सदे, क्यों जे तुहानूं गुरु महाराज ने कृपा कीती तुहाडे ते ते तुसीं उहदा क्यों नहीं संगतां नूं इस बारे जानना चानना पा रहे। पर मैं दसना चाहुंदा कि बहुत चीज़ां इहो जिहियां हुंदियां जिहड़ियां असीं अपने आप जिहड़ा है ਉਹ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦਾ ਹੁਕਮ ਨਾ ਹੋਵੇ ਉਨਾ ਚਿਰ ਕੋਈ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਠੀਕ ਨਹੀਂ। ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਜੋ ਮੈਂ ਕੁਝ ਗਲਤ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਕਾਫੀ ਕੁਝ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ, ਪਰ ਇਸ ਮਸਲੇ 'ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਣ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਮਜਬੂਰ ਹੋਣਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਕਿ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਸਿੰਘ ਕਿੱਥੇ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਭਗੌੜਾ ਹੋਇਆ, ਇਸ ਦੇ ਕਾਰਨ ਕੀ ਨੇ। ਜਿਹਨੇ ਤਾਂ ਇਸ ਮੇਰੀ ਗੱਲ 'ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਨਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰ ਲਏ, ਜਿਹਨੂੰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਾ ਆਇਆ ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਨਾ ਵੇਖੇ। ਪਰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਣੀਆਂ ਮਾੜਾ ਬੋਲਣਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸੋਭਾ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ। ਪਰ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤੀਆਂ ਆਈਡੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਡੁਪਲੀਕੇਟ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦੇ ਨੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸ਼ੋਅ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਦੇ ਸਾਥੀ, ਪਰ ਹੁੰਦੇ ਉਹ ਵਿਰੋਧੀ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਹੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਸਿੰਘ ਦੇ ਵਿਰੋਧ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਖੜਾ ਕਰਿਆ ਜਾਏ। ਜਿਹੜੇ ਅਸਲੀ ਸਿੱਖ ਆ ਉਹ ਕਦੀ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਗਾਲਾਂ ਨਹੀਂ ਕੱਢਦੇ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਗੱਲਾਂ ਨੇ, ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰੋ ਨਾ ਕਰੋ। ਹੁਣ ਭੁਚਾਲ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਸੀ, ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਭੁਚਾਲ ਆਇਆ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ 27 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਹੀ ਲਿਖ ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਫ਼ਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿੱਚ ਭੁਚਾਲ ਆਏਗਾ। ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਹਫ਼ਤੇ ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਲੇਟ ਆਇਆ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੇਟ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, 2 ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਬਾਅਦ ਆ ਗਿਆ। ਪਰ ਉਹ ਜਦੋਂ ਹਫ਼ਤੇ ਬਾਅਦ ਲੇਟ ਹੋਇਆ ਸੀ ਉਦੋਂ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੀ ਜਦੋਂ ਤਰੀਕ ਬਦਲੀ ਗਈ ਸੀ। ਹੁਣ ਇਹ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਬਹੁਤ ਹਾਸੋ ਜਿਹੀਆਂ ਸੋਚੋਗੇ, ਹੱਸੋਗੇ ਵੀ, ਕਈ ਮਜ਼ਾਕ ਵੀ ਡਾਣਗੇ, ਪਰ ਅਸਲੀਅਤ ਆ ਵੀ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕੋਈ ਵੀ ਭੁਚਾਲ ਦੇ ਆਉਣ ਬਾਰੇ ਪਹਿਲਾਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਸਕਿਆ। ਪਰ ਮੈਂ ਲਿਖਿਆ ਸੀਗਾ ਫੇਸਬੁੱਕ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਕੋਈ ਜ਼ਬਾਨੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਫੇਸਬੁੱਕ ਫੋਲ ਸਕਦੇ ਹੋ 27 ਤਰੀਕ ਦੀ, ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਲਿਖਿਆ ਆਇਆ ਸੀ ਹਰਿਆਣਾ, ਪੰਜਾਬ, ਹਿਮਾਚਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼, ਦਿੱਲੀ ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਭੁਚਾਲ ਦੇ ਝਟਕੇ ਲੱਗਣਗੇ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਤਰੀਕ ਬਦਲੀ ਗਈ ਉਦੋਂ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਜੇ ਉਸੇ ਤਰੀਕ ਦੇ ਭੁਚਾਲ ਆਉਂਦਾ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਣਾ ਸੀਗਾ। ਜਿੰਨਾ ਵੱਡਾ ਭੁਚਾਲ ਆਇਆ ਇਹ ਵਿਗਿਆਨੀ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਤੋਂ ਹੈਰਾਨ ਨੇ ਵੀ ਇੰਨੇ ਵੱਡੇ ਭੁਚਾਲ ਆਉਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਨੁਕਸਾਨ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਇਹ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਹੋਈ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਬੜੀ ਜੱਦੋਜਹਿਦ ਹੋਈ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਤਰੀਕ ਬਦਲੀ ਗਈ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਜੋ ਲਿਖਿਆ ਹੋਣਾ ਹੁੰਦਾ ਪਰ ਉਹ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕੁਛ ਗੱਲ ਨੂੰ ਛੋਟਾ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਸਮਝਣ ਵਾਲੇ ਸਮਝ ਸਕਦੇ ਆ, ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਇਹ ਗੱਲ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ, ਆਮ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਇਹ ਗੱਲ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ। ਜਦੋਂ ਤਰੀਕ ਬਦਲੀ ਗਈ ਸੀ ਉਸੇ ਦਿਨ ਦਾ ਵੀ ਪਤਾ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਭੁਚਾਲ ਆਉਣਾ ਸੀ ਉਦੋਂ ਮੈਂ ਮੋਬਾਈਲ ਹੱਥ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠ ਗਿਆ ਸੀ, ਮੋਬਾਈਲ ਨੂੰ ਹੱਥ 'ਚ ਫੜਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਭੁਚਾਲ ਆਉਣਾ ਸੀ ਉਹ ਤੋਂ ਮੈਂ 30 ਸਕਿੰਟ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੀ ਫੇਸਬੁੱਕ ਉੱਤੇ ਇਹ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਭੁਚਾਲ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਹ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਫੇਸਬੁੱਕ 'ਤੇ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਜਦੋਂ ਭੁਚਾਲ ਦਾ ਝਟਕਾ ਲੱਗਣਾ ਸੀ, ਪਹਿਲਾ ਝਟਕਾ ਲੱਗਣਾ ਸੀ, ਉਦੋਂ ਮੰਨ ਲਓ 10 ਸਕਿੰਟ ਜਾਂ 20 ਸਕਿੰਟ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਫੇਸਬੁੱਕ 'ਤੇ ਲਿਖਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਭੁਚਾਲ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਮੋਬਾਈਲ ਹੱਥ 'ਚ ਫੜ ਕੇ ਬੈਠਾ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਤਰੀਕ ਟਾਈਮ ਸਭ ਪਤਾ ਸੀ। ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਫੇਸਬੁੱਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੈਗੀਆਂ, ਇਹ ਕੋਈ ਬਨਾਉਟੀ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮੈਂ, ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਬਗੀਚਾ ਸਿੰਘ ਵੜੈਚ ਜਿਹੜਾ ਪੇਜ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਯੂਟਿਊਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅਤੇ ਇਹ ਜੇ ਗੱਲਾਂ ਸੱਚੀਆਂ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਤਾਂ ਜੇ ਮੈਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਇਹ ਵੀ ਕੋਈ ਮੈਂ ਕੋਈ ਬਨਾਉਟੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗਾ, ਮੈਂ ਅਸਲੀਅਤ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਸਿੰਘ ਦਾ ਕੀ ਵਾਪਰੀ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਜੇ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਅਰੈਸਟ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਰੋਂ ਅਰੈਸਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀ, ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਇੰਨੀ ਵਿਖਾਵਾ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਸੀ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਅੱਗੇ ਰਸਤੇ 'ਚ ਰੋਕਣਾ, ਗੱਡੀਆਂ 'ਚ ਗੱਡੀਆਂ ਮਾਰਨੀਆਂ, ਲਾਲਾ ਲਾਲਾ ਕਰਾਉਣੇ। ਜੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਨੂੰ ਅਰੈਸਟ ਹੀ ਕਰਨਾ ਸੀ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਘਰੋਂ ਸਵੇਰੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਕੇ ਨਿਕਲ ਰਹੇ ਸੀ ਉੱਥੇ ਘੇਰਾ ਪਾ ਕੇ ਉੱਥੇ ਫੜਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਸੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਨੂੰ, ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਉਦੋਂ ਭੱਜ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਪਰ ਪੁਲਿਸ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਅਰੈਸਟ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ, ਪੁਲਿਸ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਭਜਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਸੀ ਵੀ ਜਿੰਨਾ ਭੱਜੇਗਾ ਉਹਦਾ ਕਦਮ ਛੋਟਾ ਹੋਏਗਾ,
क्योंकि वह वेख रहे थे भी लोग बहुत ज्यादा समर्थक बन रहे थे, नौजवानी अमृतपाल नूं बहुत ज्यादा लाइक करना शुरू करता सी, जिहड़ा सरकारां वास्ते बड़ा खतरा बन गया सी। इस करके अमृतपाल नूं भजाउणा चाहुंदे सीगे। हुण वेखो की गल होई, इहदे पूरे मैं तथां दे नाल गल करूंगा। जदों अमृतपाल सिंह घरों आ गया, रस्ते च देखिया ना नाके लगे हुए आ, बड़ी फोर्स आ, पैरामिलिट्री फोर्स आ। यह अमृतपाल के दिमाग च भी आया है गल भी अज फोर्स बहुत लाई है, कितने आप जो प्रोग्राम से जा रहे हैं उत्थे जाने तो आपको रोकते ना हो, शायद आपको प्रोग्राम से ना जान देन। इन्हें अपने चाचना भी गल की, पर इन्होंने चलो गल जी हुई उन्होंने ज्यादा सीरियस नहीं लिया, क्योंकि अमृतपाल सिंह इन्ना नीडर हो चुका से उन्होंने लगता है पुलिस मैनू हाथ नहीं पाएगी, कि जे मैं एक थाने ते हमला कर सकना उदों नहीं हाथ पाया तो मैनू हुण वी हाथ नहीं पाएगी। उस टाइम एक अफसर का फोन आता जो अमृतपाल सिंह का बहुत नजदीकी बन चुका सी, इंटैलीजेंस अफसर, जिहड़ा अपने आप नूं दसदा सी मैं पूरा पूर्ण सिख हाँ, मैं पूरा तेरे नाल हाँ, तू बहुत वधिया काम कर रहा है ते तू परवाह ना कर, जिहड़ा अमृतपाल नूं कहिंदा हुंदा सी, क्योंकि जिहड़े इंटैलीजेंस दे अफसर हुंदे आ जां मुलाजम हुंदे आ उह पूरे दोस्त बन जांदे आ, एवें शो करदे आ भी जिवें बस मां दा दूजा बेटा जम्मिया होइआ ही आ। साडे नाल वी हुंदी इस तरह, जिन्हें सीएडी वाले साडे नाल इस तरह पेश हुंदे आ, भरा बन के दुख सुख में हाजिर होंगे आ। जे किसी कोई माड़ा जहा बुखार भी चढ़ जाओ फोन कर पुछणगे की हाल आ, तो वह महसूस हों यार भी मेरा बहुत पता लै रहा। इस तरह करके अफसर जिहड़ा वह इन्हां विच घुल घुल मिल चुका से, एवें शो करता से भी जिवें बस मैं तेरे ही हाँ। उस अफसर ने फोन करके अमृतपाल सिंह नूं कहा कि अज बड़ा ही कम खतरे वाला, तेरा अज एनकाउंटर करना पुलिस ने, सेंटर तो सानूं मंजूरी मिल चुकी आ, जिहड़ी पैरामिलिट्री फोर्स आई है सिर्फ इसे करके आई है तेरा कतल करने वास्ते, ते जे तू अज अपने आप बचा ना किया तो तेरे नाल जिहड़े तेरे नाल नौजवान मुंडे ने वह भी मारे जाणगे, बड़ा नुकसान होना है, अज का टाइम सामभ लै तू ते मैं पूरा तरह साथ देंगा, तू अज इतों निकल जा काफले चो सैर ते हो जा, तेरा बचाव जगह नहीं, तो अज इन्होंने एनकाउंटर करना तो बहुत ज्यादा निर्दोष लोग मारे जाएंगे। अमृतपाल ने पहले कहा भी नहीं मैं क्यों भजा, मैं कि कोई गुनाह किया, मैं रैसट कर लन कर दिया, वह कहें भी रैसट करना हों तेन घरों रैसट कर दे, तू सोच जो रैसट करना तेन घरों कर दे, पर तेनों मारना हूं प्लैनिंग है, तेनों उ तेरा कंट्रोल करना है तो तू निकल जा, जे तू बचा रहेगा तो तू फिर भी कौम की गल कर लेंगे, जो तुझे मारिया गया तो कम खराब हो जाए। चलो अमृतपाल सिंह भी एकदम मन गल जच गई बिल्कुल भी जिस तरह हो रहा है गड्डिया वज रही, इन्होंने गड्डी का वापस मोड़ी। वेखो हम ध्यान गल सुनियो, ये अमृतपाल सिंह चाचे ने भी गल की एक वीडियो के वीडियो जो पत्रकार दस रहा, गड्डी वापस मोड़ी तो जो वापस मोड़ी उत्थे नाके से पुलिस ने इन्हों की गड्डी रोकी नहीं, अगे जा रहे तो पुलिस रोक रही आ, वापस गड्डी आउंदी तां पुलिस रोकदी नहीं, जे फड़ना हुंदा उत्थे ते पुलिस इन्हां नूं फड़ लैंदी। वह नाके तो लंघ के ते फिर अमृतपाल सिंह दा चाचा उतर के गया पुछण वास्ते अफसरां नूं भी इह की गल हो रही है क्यों इस तरह कर रहे हो, ते आउंदिआं नूं अमृतपाल सिंह नूं कहता दुआरे फोन आ रहा सी उहदा चाचे उहदा अफसर दा भी तूं निकल जा हुणे निकल जा, वह क्योंकि चाचे नूं भी सैर ते करना चाहुंदे सी इत्थों, भी चाचा उहदा उतर के गया अफसरां नाल गल करा तूं निकल जा ते तैनूं असीं आप तेरी पूरी सपोर्ट करांगे, ते उत्थों उसे टाइम अमृतपाल सिंह निकल गया। हुण अमृतपाल सिंह जिहड़ा है वह पूरे टच से अफसर दे, क्योंकि अफसर ही गाइड कर रहा किधर किधर जाना किवें किवें जाना, भी वह पुलिस जिहड़ी है अमृतपाल सिंह नूं फड़ना नहीं चाहुंदी, वह इहनू भजाउणा चाहुंदी आ। एक गल ध्यान नाल सुण ले संगत, वह चाहुंदे आ भी इहदा कद इहना निक्का हो जाए, जिहड़ी गल्लां करदा सी मैं विच वज्जांगा मैनूं जो मर्जी कर लैण ते अज भगौड़ा है, पर भगौड़ा करन विच सरकार ने किड्डी गंदी नीति बनाई, उन्हों शो करता भी तेरे नाल होर निर्दोष लोग मारे जाने आ, ते अमृतपाल सिंह ने लोगों नूं बचाने वास्ते नौजवानों नूं बचाने वास्ते अपने आप नूं कद छोटा कर लिया ते उत्थों निकल गया। वो पुलिस अफसर पूरा दस रहा पुलिस नूं सारा पता कित्थे कित्थे आ, पर जिहड़ियां वीडियो बाद च वेखी दिखाईआं जा रहीआं एक दो ते डुप्लीकेट भी विखाईआं इन्हां ने, कुछ जिहड़ियां ने रीजनल ने जिवें बलजीत कौर दे घर जाके रहा उस बिल्कुल रीजनल आ, बिल्कुल सच्चाई है उह गल च, कोई झूठ वाली गल नहीं, कोई कह रहा जी उह गलत आ जां झूठियां ने उह बिल्कुल ठीक आ, पुलिस नूं सारा पता लग रहा कित्थे जा रहा कित्थे नहीं जा रहा, तो इसे करके जदों उत्थों चला जांदा अगे चला जांदा ते पिछों उनियां रिकॉर्डिंगां कढ़ियां जांदियां, होर एवें ते है नहीं भी हरेक थां पता लग रहा भी कित्थे किहड़े बस स्टैंड ते गया कित्थे नहीं गया। इस करके गल नूं तुसीं ध्यान नाल सुन सकदे हो भी किवें अमृतपाल सिंह नूं बदनाम करन वास्ते सरकार ने किड्डी वड्डी चलाई अपनी किड्डी वड्डी जिहड़ी आ प्लैनिंग बनाई, जिहदे नाल मूसेवाले दे भोग नूं खराब करना जिहड़ी वरसी सी, जिहड़ा मोर्चा चल रहा चंडीगढ़ उहनूं बिल्कुल फेल करन दी तैयारी करना, फिर उधरों जिहड़ी एक जिहड़ा गैंगस्टर आ लैंस मशनोई उहदी जिहड़ी दूजी वीडियो आई सी उहने सरकार नूं इन्ना घेरना सी कि सरकार टुट्टण दे किनारे आ सकनी सी,
इन्ना ज्यादा वड्डा विवाद सी, पर पुलिस ने उन्हों भी खत्म करने वास्ते ये सारी जिहड़ी आ स्कीम बनाई, ते नाले अमृतपाल सिंह नूं लोकां विचों खत्म करना, ते जिवें लोकां विच दा प्यार वध रहा सी उहनूं डाउन करना, ते इहनूं भजाउणा, ते इहनूं भजा के कोशिश करनी भी लोकां दे मन तों उतर जाए। ते ओ सारा काम सरकार दे एक अफसर ने, जो कि ओ जिहड़ा अफसर सी ओ सरकार नाल रल के चल रहा सी, पर अमृतपाल नूं शो कर रहा सी मैं तैनूं बचा रहा कि अज तेरा एनकाउंटर कर देना सी, नहीं तो पुलिस चाहती तो अमृतपाल सिंह तो भजन नहीं देना चाहती, जे फिर सुनो भी जो अरेस्ट ही करना सी घरों कर दे जो घरों तुर लगा सी। ये हुण ड्रामेबाजियां जिहड़ियां ये समझो, लोगों तो कुछ समझिया करो, कुछ ना तुसीं भी अपने आप दिमाग नाल सोचते जो विंदे हो उत्ते इतबार कर दिओ। एक वीडियो आ रही थी, एक पुलिस अफसर कह रहा जी भी ये 57 के केस करके असीं अंदर किया, जो कि वह किसी होर शख्स की गल कर रहा है भी जिहड़ा मामला अमृतपाल सिंह दा छिड़िया होया ना उहदे करके असीं इस नूं नौजवान नूं फड़िया भी ये लोगों नूं इकट्ठे करके ते धरना दोनों नाल आए, जिहड़े कि तीजे बंदे की गल कर रहा है भी 57 च बंद कर रहे हैं, तो लोग उन्होंने कह रहे भी थानेदार कह रहा जी वेखो जी असीं अमृतपाल जिहड़े नूं 57 अरैसट किया उन्होंने आधार बनी देखो जी अमृतपाल सिंह अंदर आ। यार बड़ी गल हैरानी गल हुंदी आ भी लोग जिहड़े आ अपने दिमाग नाल नहीं सोचते जो विंदे आ उत्ते इतवार करते आ। यह असलीयत सी कल तक अमृतपाल सिंह बिल्कुल चढ़दी कला विच सी, बिल्कुल सेफ सी, हुण अगला जिहड़ा समा उहदे बारे हजे मैं नहीं पता, मैनूं जिहड़ा समा लंघ गया उहदे बारे तुहानूं मैं दस्सदा है, अगे की होएगा पता उह वी है, पर इह चीज़ां सानूं दस्सण तों बिल्कुल मना है जो अकाल पुरख दे हुकम तों जिहड़ा अंदर चलना है। इस करके तुसीं वेख्या होना कि मीडिया नूं इक्को दम मेरे तों दूर किया गया सी, सरकार हमेशा हीरो अपनी मर्जी नाल बंदे नूं बनांदी आ, सोशल मीडिया किवें चकदा है सारा कुछ सरकार दे अंदर चलदा है, किहड़े बंदे नूं जीरो करना है ओह सरकार दे अंदर चलदा है, हीरो भी आपे बना लैंदे आ जीरो भी आपे करदे आ, जिहड़े बंदे नूं पता है जिहड़ा जिहड़े बंदे दा पीए सरकार दे अंडर कदे नहीं चल सकदा उहनूं खत्म करन दी कोशिश हुंदी आ हमेशा। इस करके मेरियां वीडियो एकदम मीडिया बढ़ाया पर इक्को दम दूर करता सरकार ने, क्योंकि सरकार हमेशा मैनूं दबा के रखदी आ, पर जिहड़ी असलीयत है जो सच्चाई है वह मैं तुहाडे सामने रखी आ। इस करके संगत जी परवाह ना करो, अमृतपाल सिंह चढ़दी कला विच आ, ते ओ आउण वाले दिनां च हुण इह जरूर हो सकदा है कि मेरी आ जिहड़ी वीडियो आई आ इस तों बाद उहनूं जरूर गिरफ्तार कर लैण, क्योंकि उन्होंने पता लग जाएगा भी सच्चाई जी लोगों सामने आ गई है, असलीयत सच्चाई की पुलिस के अफसर ही यह अमृतपाल सिंह के नाल जिहड़ा राबता कर रहा, तो भजा रहा उन्हूं भजा रहे दूजे नौजवानों का वास्ता दे के, तो अमृतपाल सिंह यह नहीं गा भी अपनी जान तो डरदा भज गया, अमृतपाल सिंह ने भी सोचा भी जे मेरे नाल इन्हें निर्दोष मारे गए तो काम खराब होना है, तो उही गल भी जे आप जिंदे रहे तो दोबारे फिर संगत का जिहड़ा फिर आप कौम की अगवाई कर सकते हैं, बाकी ये मन के अगले की गल सी की विचार सी भजना चाहिए सी नहीं ये संगत जो विचार करनगियां, जिहड़ी असलियत सी वह मैं तुहानूं दसदी आ। बाकी होर जिहड़ी जानकारी लैनी आ तुसीं यूट्यूब ते मेरा चैनल आ बगीचा सिंह रत्ताखेड़ा यूट्यूब चैनल ते तुहानूं होर जिहड़ी जानकारियां वह तुहानूं मिल सकदियां, बहुत पल पल की खबर जी मिल सकती है, तो पेज जरा मेरा इन जरूर लाइक तो सबसक्राइबर करो, तो यूट्यूब भी तुम जरूर सबसक्राइबर कर लियो ताकि हरेक जी गल मिलती रहे। दास बगीचा संगरत्ता खेड़ा, वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह।